तो दोस्तों देखिए अश्रिता जी यहाँ पर आज भिंडी का सब्जी बनाने के लिए भिंडी को काट रही है। देखिए कितना अच्छा हम छोटा छोटा काट रहे हैं ना, बड़ा उसका भुंजिया बनाने के लिए काट रहे हैं। भुंजिया खाने में बड़ा मस्त लगता है दोस्तों। कल परसों थी बनाई थी झोर दिया ना, आज बनाएगी इसको भुंजिया का जी। हाँ जी। और हम इधर बैठ के अभी वीडियो बना रहे थे दोस्तों। चिकनी आ गया।